नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं गोल्टू न्यूज़, एक यूट्यूब चैनल। मैं हूं गोल्टू और अभी हम हैं केरला के बैक वाटर में हाउस बोट पे उसकी क्रूज़ का मज़ा ले रहे हैं। आप देख रहे हैं सामने खड़ों को सभी अपने बोट्स रखे हैं। उनके आने जाने का सबसे अच्छा माध्यम यही है। हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू। आप केरल आए, कुमारकोम, मन्नार, कोट्टायम, एलेपी के हाउस बोट में आप नहीं घूमे तो आप केरला नहीं घूमे। और ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं पूरी झील कमल से खिली पड़ी है। ये बैक वाटर कैनाल है और आप देख सकते हैं कमल का फूल ही दिख रहा है। सवेरे पहर में ये सभी फूल खिले नजर आते हैं। ब्यूटीफुल। ये दृश्य जो आप देख रहे हैं ये है कुमारकोम की, जो कि एक छोटी सी वेरी स्मॉल विलेज है केरल में। और टॉप प्लेस टू विजिट इन केरला, वेम्बनाड झील से आप सनसेट का दृश्य देख रहे हैं।
Also one more point, the higher number. दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें और आपने सुझाव ज़रूर दें। लाइक शेयर तो बनता है,